आज ये मेरा सेकंड ब्लॉग है, सो डू सब्सक्राइब माय चैनल। और राइड पे चलने से पहले टार्जन की कुछ पेट पूजा हो जाए, यानी कि उसे पेट्रोल पिलाया जाए। और क्या हाल है? ये चल रही है फिर मैराथन। एक और दोस्तों, यो यो, ये देखो दोस्तों जी मोटो। हमारे दोस्त की बाइक में होगी है प्रॉब्लम। भैया छोटा सा नट लगाना है इसका, बस है कोई? और ये भैया ठीक कर रहे हैं। भैया ट्रक के वो है मिस्त्री बाइक ये होगी बाइक तैयार। इस भाई की बाइक है, हर संडे दिक्कत देती है। देखो अभी जब ये G800 लेके आएगा तब पता नहीं कहाँ भाग जाएगा। फिर हम लोग इसको देखेंगे पीछे से। फाइनली यहाँ पे तैयार हो चुकी है बाइक। यो ब्रो, मजा आ गया। देखो टायर की हालत। आपको तो मजा आएगा टोपी मारने का। टोपी मारने का मजा आएगा। फिर से ये फाइनली हम पहुंच चुके हैं यहाँ पे। बाइक ले आया ये सब डलेगा भाई। ये साहिल एडवेंचर करते हुए साहिल जोम्बी वाला। देखो व्लॉगर ऐसे मिलते हैं। ब्लॉगर ऐसे मिलते हैं।
ये नेक्स्ट वीक से इस भाई का भी व्लॉग आ रहा है। चलाते हुए बनवा लेंगे। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कामली का डैम। सी टाइट कर लो, मिलने का भी नहीं। गाइस देखो क्या सब रफ्तार आ रही है। यहाँ तो नहा लूंगा। आएंगे किसी दिन। Look at the views, guys. Shining through, it's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, ये शॉर्टकट है, तू एक बार देख ले तेरी बाइक निकलेगी या नहीं। मेरी निकल जाती है। हाँ चल।
चल तू इधर से उठा। चल चल उधर से, हाँ थोड़ा उधर से निकालना था, नीचे आ, थोड़ा उधर से निकालना है हैंडल तेरा। बाय बाय। BMW वाले जा रहे, BMW वाले चल अभी ले। यहाँ पे हमारा एक दोस्त जो जा चुका है, यहाँ पे हमारा खाना आ चुका है। फाइनली ब्रेकफास्ट हो गया है, लंच कह लो ब्रेकफास्ट कह लो। अब चलते हैं घर, चलिए भाई घर। चलो भाई बाय बाय, मिलते हैं भाई। सीधा जाएगा गुरुद्वारा आ जाएगा, फिर तो पता ही है। चल तो फाइनली घर वापस आ चुके हैं। तो एंजॉय द वीडियो, लाइक कमेंट एंड शेयर। मिलते हैं नए व्लॉग के साथ।